मेरी खतुबा मुझसे आगे जाएगी, मुझसे मेरी खतुबा तू नहीं जानती मुझको, नहीं जानती। अरे तेरे लोग की कामते हैं मेरे नाम से, और तुम मुझसे आगे जाएगी। और खतुबा मेरे होते हुए तू किसकी खतुबा बनेगी? अरे खतुबा तू जानती नहीं, मैं अपनी माया शक्ति से सृष्टि कर सकता हूँ चुटकी में, सितारे गाड़ सकता हूँ गगन से ज्यादा पृथ्वी में। अरे धराधर जाएगी पाताल में, पाताल फूटेगा, गगन का सोने पल भर में अभी पृथ्वी से टूटेगा। अरे प्रलय का रोक कर दूंगा, प्रगति से अपने लड़ा दूंगा मैं दोनों हाथ से अपने। और तू मेरे होते हुए किस की खतुबा बनेगी? किस के? जा भाभी रुमाल डाले, लौट जा यहाँ से, लौट जा। मुझको विलंब नहीं करना चाहिए, मुझे अपनी दूसरी माया शक्ति को बुलाना चाहिए। छोटी आएगी, छोटी ये क्या था? माया बता दी। टेक नहीं सकता इसलिए शफात के आगे जमीन बदले, फलक बदले, मेरी धरत के आगे कांटे की तरह कोशो फलक कर दूं, झुलस दूं, घूम दूं,
ये राम और लक्ष्मण तो चीज क्या है? पूरी पृथ्वी को सावधान कर रखूं। वही नहीं था बोला बोला ऐसा खड़ी हो जा। मुझसे मिलेगी, मुझसे मेरी करीब मुझसे आँख मिलाएगी। तो जानती नहीं मुझको? अरे मैं नारायण के फोड़ू, मेरी व्यवस्था है। मैं करूँ संकेत तो बाजू तुम्हारी बात से, और तो मुझसे आँख मिलाएगी। जा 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 यहाँ से। मैं चाहूं तो आसमान से पक्षी उतार लूं, अपनी माया शक्ति से अपनी बात संसार में मनवा लूं। मैं वो लता हूँ लिपटा उसे सुखाया ना। मैं वो बिजली हूँ जिस पेड़ पर गिरा उसे जला डाला। चल
कपट माया शक्ति के हथियार होते हैं। इसके आगे बड़े बड़े तारदार लाचार होते हैं। आज राम और लक्ष्मण मुझसे मुकाबला करने चले, मेरे पिता ईश्वर से मुकाबला करने चले। अब समय होने वाला, मुझे माँ को भोग लगाना चाहिए। भोग लगा लिया, इसका मतलब माँ प्रसन्न हो रही है और इसलिए अब मुझको विलंब नहीं करना चाहिए और अपने माया शक्ति को पुकारना चाहिए। बेशुमारों को खास में मिलाया मैंने, मौत की गोद में नाथों को सुनाया मैंने, बते मृग करोड़ों को चिल्लाया मैंने। बशर तो चीज है क्या, सारी खुदाई को हिलाया मैंने। ढोला गोला था भी जरा क्या मजा आ रहा है। कौन आ गया? आज मेरी माया शक्ति को क्या हुआ, कभी किसी और की खतूबा बनती है, कभी मेरी आंखों में चांद की आंख शायद इन्हें मालूम नहीं मैं कौन चीज बतवाला हूँ जिसके कांटे का मंत्र नहीं, ऐसा भुजंग विष वाला हूँ। मेरी बड़ी भुजाओं ने सारा ब्रह्मांड उठाया है। यम इंद्र कुबेर वायुमंडल मेरी बाणों से थर्राया है। मुझसा पंडित मुझसा योद्धा त्रिभुवन में और न दूजा है। अपने शीशे को काट काट वार्तावाक्ष को मैंने पूजा है। डायलॉग चोरी हो रही है। जय मां कामाख्या देवी, जय मां। मां ने लगा रही है, इसका मतलब मां प्रसन्न हो रही है और मुझे वनवासियों की बलि दे देनी चाहिए। मेरी माया देख मेरी माया, आज ये जादूगर सम्राट इस प्रकार का जादू दिखाता है और इन वनवासियों को कैसे हक में मिलाता है। मेरी माया साथ दे, मेरा साथ दे ताकि मैं इन वनवासियों की भली दे सकूं। मेरी माया साथ
दे मेरा। ये आज मेरी माया शक्ति को क्या हो रहा है? इनको ले वरना गजब हो जाएगा। जादू कर जाएगा, किसी को समझ नहीं आएगा। अब बलि का समय हुआ जाता है और
मुझे विलंब नहीं करना चाहिए। इसलिए अब मुझे अपनी समस्त शक्तियों का प्रयोग करना चाहिए ताकि मैं राम और लक्ष्मण की बलि चढ़ा सकूं। क्योंकि ये सिर्फ वनवासी ही नहीं बल्कि नारायण का अवतार है। इसलिए मुझे अपनी समस्त शक्तियों के साथ चलना चाहिए। अब तू इसका इस्तेमाल करेगी। मुझे मार और मेरी माया ऐसा बड़ा दे रहा है। सत्यम शिवम सुंदरम, इन तीनों से जो आकार बनता है मैं वही हूँ। बजा करती है मेरी ही दुगदुगी आकाश पथ में प्रकाशित होता है मेरा ही तेज उपवन में। मेरी ही शोभा है जो चंद्रमा बनकर चमकती है। मेरी ही आभा है ये सूर्य बनकर चमकती है। मेरी ही आज्ञा से सूर्य छिपता और निकलता है। मेरे ही संकेतों पर बादलों से जल बरसता है। मैं ही ब्रह्मा, मैं ही विष्णु, मैं ही शंकर कहलाता हूँ। मैं ही देवलोकी का स्वामी हूँ और मैं ही तीनों रूपों में समाता हूँ। पकड़ ले वीडियो में दे दे क्या मेरा हाथ। नो नो